चलिए फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं गजब का टेस्टी बेसन का हलवा। बेसन का हलवा बनाने के लिए शुद्ध दानेदार घी लिया है मलाई वाला। 1 कप इसमें बेसन ऐड किया है। बेसन को अच्छी तरह से भून लेंगे। भूनने के बाद अब क्या करेंगे, अभी देखिए भून जाएगा। वीडियो अच्छी लग रही है लाइक और शेयर कर दीजिए। इसमें 2 कटोरी पानी ऐड करेंगे। 2 कटोरी पानी ऐड करने के बाद 1 कप चीनी। अब किशमिश डालेंगे। बादाम ले लेंगे 6 से 7, इलायची, काली मिर्ची, लौंग, सबको पीस लेंगे, बारीक कर लेंगे। अब डाल देंगे। जुकाम होने पर इसे चाय के साथ खा लीजिए और सो जाइए।